तो ये हमारी BS6 स्प्लेंडर प्लस बाइक है। इसमें जो ब्रेक मारने से, ऐसे ब्रेक मारेंगे आप तो चूं से चूं चूं की आवाज़ आती है। वो ख़त्म करने के लिए आपको पिछला पहिया खोलना पड़ेगा। यहाँ खोल के हमने क्लीन करके इसे रेग माल वगैरह मार दिया है अंदर में। अब ये चीं चूं की आवाज़ नहीं कर रही, देखिए। और यहाँ पर ऑयल भी डालें और केम पे, पीछे की ब्रेक केम पर ऑयल डालें, तब जो है अच्छा रहेगा, चीं चूं की आवाज़ नहीं आएगी। और अगला पहिया में हमने साकर बनाया है, लेकिन इसका भी रेग माल ये ब्रेक शू में हम मारेंगे, रेग माल बढ़िया से मारेंगे। उसके बाद इसके पहिए में भी रेग माल मारेंगे, इसके हब में ये रहा, इसमें भी हम रेग माल मारेंगे। देखिए कितनी डस्ट है, ये डस्ट ख़त्म करेंगे रेग माल मार के। पहले पोंछेंगे, इसको बढ़िया से साफ़ करेंगे, उसके बाद रेग माल मार के इसे चक्का को